Welcome to Jabir Medical Help. हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मेरा नाम है जाबिर और आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्प। कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम इंजेक्शन डेरिफाइलिन के बारे में बात करने वाले हैं। कंपोजिशन की, यूजेस के, प्राइस के, डोज के, साइड इफेक्ट के, किस कंपनी का प्रोडक्ट है, जेनरिक है, स्टैंडर्ड है, सब कुछ जानेंगे तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, इंजेक्शन का नाम है डेरिफाइलिन, जो कि 2 ml में मार्केट में आता है। इंजेक्शन 2 ml का अम्प्यूल आता है। ये बहुत ही सस्ता है, ₹6.25 इसकी कीमत रहती है। इसको मैन्युफैक्चर कर रही है जेडिस हेल्थ केयर लिमिटेड और मार्केट कर रही है जर्मन रेमडीज कंपनी। ये जर्मन रेमडीज कंपनी का बहुत ही स्टैंडर्ड का प्रोडक्ट है। ये बहुत सालों से मार्केट में अवेलेबल है। इस इंजेक्शन का कंपोजिशन रहता है इथोफाइलिन और थियोफाइलिन। इस इंजेक्शन को स्पेशली इस्तेमाल किया जाता है खांसी को ठीक करने के लिए। ये इंजेक्शन जैसे ही डॉक्टर आपको लगाता है तो आपको बहुत ही आराम मिलता है खांसी के लिए। जिन लोगों को खांसी रहती है या फिर अस्थमेटिक होते हैं या फिर सांस फूलता है तो इस इंजेक्शन को इमरजेंसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये इंजेक्शन इमरजेंसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है खांसी को रोकने के लिए। इस इंजेक्शन को डॉक्टर आईएम भी लगाता है और आईवी भी लगा सकता है। तो देख सकते हैं 2 ml कंप्यूलर बहुत ही सस्ता ये इंजेक्शन है। ये इंजेक्शन आपको नज़दीकी मेडिकल कमेटी से आसानी से मिल जाएगा। इस इंजेक्शन को ड्रिप में भी लगा सकते हैं डॉक्टर, आईएम डायरेक्ट भी लगा सकते हैं और आईवी डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही स्टैंडर्ड का प्रोडक्ट है। जिनको एस्थमेटिक पेशेंट हों, जिनको सांस फूलता हो, सांस की प्रॉब्लम हो, या फिर जिनको खांसी ज़्यादा हो, बलगम हो छाती में, तो उन बलगम को काटने में बहुत मदद करेगा। तो फ्रेंड्स, ये डेरिफेलिन इंजेक्शन स्पेशली फेफड़ों की एलर्जी या फिर खांसी हो जाना या फिर अस्थमा हो जाना, तो उन सभी परेशानियों को ठीक करने में मदद करेगा। और इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो जाते हैं। अगर आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। और मैंने आपको यूजेस बता दिया, प्राइस मैंने बता दिया, डोज़ आपका डॉक्टर ही आपको बताएगा कि इसकी डोज़ क्या है। ये स्टैंडर्ड का प्रोडक्ट है, नज़दीकी मेडिकल कमेटी से आसानी से मिल जाएगा और ये जेनरिक नहीं है। और दवाई लेते समय एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखना चाहिए। दवाई का ओवरडोज नहीं लेना चाहिए। बच्चों की पहुंच से दवाइयाँ दूर रखनी चाहिए। दवाई का कोर्स पूरा करना चाहिए। बिना डॉक्टर की सलाह से आप इसको इस्तेमाल ना करें। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में सब कुछ अच्छे से दे दूंगा, वहाँ जाकर आप इसको चेक कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू। एलोपैथिक और आयुर्वेदिक दवाइयों की संपूर्ण जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।